चाओ चाओ वर्सेस पक। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। चाओ चाओ का ओरिजिन चाइना से है, पक का ओरिजिन चाइना से है। चाओ चाओ की स्पीड 20 से 33 किलोमीटर पर आवर होती है। पक की स्पीड 8 से 16 किलोमीटर पर आवर होती है। चाओ चाओ का वेट 16 से 41 केजी तक होता है। पक का वेट 7 से 9 केजी तक होता है। चाओ चाओ की हाइट 43 से 56 सेंटीमीटर तक होती है। पक की हाइट 25 से 33 सेंटीमीटर तक होती है। चाओ चाओ का लाइफ स्पैन 11 से 13 साल तक का होता है। पक का लाइफ स्पैन 13 से 15 साल तक का होता है। चाओ चाओ का बाइट फोर्स 220 psi है। पक का बाइट फोर्स 92 psi है। चाओ चाओ के कलर्स ब्लैक फॉन, क्रीम रेड। पक के कलर्स ब्लैक फॉन, एप्रिकॉट, सिल्वर फॉन। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।